इंस्टाग्राम पर एक पेज है सुपाड़ी करके, जिसने एक वीडियो पोस्ट करी है और उस वीडियो में ऐसा दिख रहा है जिसमें रात के समय उसके घर के बाहर बहुत ही अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी। वो छत पर जाता है चेक करने के लिए एंड वहां जो उसे दिखा वो बहुत ही भयानक था। एंड आप इस वीडियो को पूरी देखो और फॉलो करके मुझे कमेंट में जरूर बताना कि ऐसा क्या था इस वीडियो में। Mm-hmm.